नाइस। और क्या चला? नो थैंक यू। बाप रे बाप, इतने सारे गिफ्ट में से कोई एक गिफ्ट चूज करना, यार ये तो लड़कियों की शॉपिंग से भी ज्यादा डिफिकल्ट है। अरे सॉरी बोल रहा हूँ यार। कार्ड नहीं, ये तो ओल्ड फैशन हो जाएगा। अब फिर मैं तो रॉक स्टार हूँ, मैं किसी और की लिखी बात से अपने दिल की बात क्यों करूं? ये ले लूं। हेलो सर। आराम से सर। सर एक्चुअली मैं शॉप का ऑनर हूँ। अच्छा, मैं आपकी कोई मदद करूँ? वो एक्चुअली मुझे एक गिफ्ट लेनी थी। समवन स्पेशल सर? नॉट स्पेशल, समवन वेरी वेरी स्पेशल। तो वेरी स्पेशल पर्सन के लिए मैं एक वेरी स्पेशल गिफ्ट लेना चाहता हूँ। नो प्रॉब्लम सर, अभी दिखाता हूँ। जी।